डेवलपमेंट ऑफ प्रोविंशियल लिटरेचर द भक्ति एंड द सूफी मूवमेंट्स ऑफ मिडवल पीरियड नॉट ओनली हैड फार रीचिंग सोशल एंड रिलीजियस इफेक्ट्स बट ऑल्सो अफेक्टेड द इंडियन लिटरेचर इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया दो संस्कृत वॉज स्टिल यूज बाय द कंजर्वेटिव स्कॉलर्स द रिलीजियस रिफॉर्मर्स ट्राइड टू प्रीच इन द कॉमन मैंस लैंग्वेज एज अ रिजल्ट कबीर प्रीच्ड इन हिंदी दस एनरिचिंग द लैंग्वेज विथ हिज दोहास एंड सखीस मीन्स चिल्ड्रेन हियर द भक्ति एंड सूफी मूवमेंट्स ऑफ मिडवल पीरियड हैड नॉट ओनली हैड फार रीचिंग सोशल रिलीजियस इफेक्ट्स बट इंडियन लिटरेचर वॉज अफेक्टेड इन मेनी पार्ट्स ऑफ इंडिया दो तो संस्कृत वॉज यूज बाय द स्कॉलर्स संस्कृत स्टिल यूज हो रहा था स्कॉलर्स से अच्छे अच्छे स्कॉलर्स मीन्स वन हु न्यू संस्कृत एट ग्रेट लेवल जिसको संस्कृत बहुत अच्छे से बनती थी उसको बोलते संस्कृत स्कॉलर बट पीपल स्टार्टेड यूजिंग इन कॉमन मैंस लैंग्वेज अगर लोगों को कुछ चाहिए था वो नेचुरली अपने कॉमन लैंग्वेज में यूज करते थे लाइक दैट हियर वन एग्जाम्पल इज कबीर कबीर के दोहे किस में थे हिंदी में नामदेव ऑन द अदर हैंड ग्रेटली हेल्प्ड द डेवलपमेंट ऑफ मराठी लिटरेचर मीराबाई एंड अदर प्रीचर्स ऑफ राधा कृष्ण कल्ट संग इन ब्रज भाषा नानक एंड हिज फॉलोअर्स एनकरेज्ड गुरुमुखी पंजाबी मीन्स हियर इट मीन्स that Sanskrit was used only by the scholars or jisko banta tha but most of the people were interested in their own language and simple and common language that was Hindi by Kabir and Namdev encouraged Marathi literature and Mirabhai Braj Bhasha Mirabhai praised Radha Krishna Braj Bhasha देन नानक ही एनकरेज गुरुमुखी ऐसे अलग अलग डिफरेंट पीपल वे एनकरेज डिफरेंट लैंग्वेजेस इन बंगाल खंदीदास चंदीदास रोट इन बंगाली एंड विद्यापति ठाकुर फ्रॉम मिथिला वॉज रिगार्डेड एज अ बंगाली पोएट बोथ दीज पोएट्स आर स्टिल पॉपुलर अमॉन्ग द बंगालीज The sultans of Bengal encouraged scholars to translate Ramayana and Mahabharata in Bengali. Means apart from Sanskrit, there were many other languages which people encouraged. And for each language, there was many people to use it properly. Like we have seen, Namdev encouraged Marathi, Mirabai Brijbhasha, Nanak Gurumukhi. And then Chandidas and Vidyapeeth Thakur, they both encouraged Bengali, and the Ramayana and Mahabharata were translated in Bengali. In the south, Telugu literature received great patronage from the Vijayanagar court. Kamban translated Ramayana into Tamil. It is considered as rich as Ramayana by Tulsidas. Means. Here in south Telugu literature was given importance and same again south only Tamil language also was given important and one of the Kamban translated Ramayana in Tamil Hindi as language and literature one of the earlier workers in Hindi was the Prithviraj Raso written by Chand Bardai The court poet of Prithviraj Chauhan. In 1540, Malik Muhammad Jayasi wrote Padmavat, describing the story of Rani Padmini of Mewar. That means he wrote in Hindi. Abdur Rahim wrote couplets known as Rahim ke Dohe during Akbar's reign. They are still popular with the Hindi literature. Around the same time. Tulsidas wrote Ramcharitmanas in popular Hindi. We are talking about the Hindi language. Yes, and how Hindi was
given importance by different people. Prithviraj Rasu ne kya likha? Chand Berdei in the court of Prithviraj Chauhan. Then Malik Mohammad Jaisi, unne likha Padmavat in Hindi. Then Rahim ke Dohe was also in Hindi. And then Tulsidas translated Ramcharitmanas in Hindi. And Surdas wrote devotional poems in Persian, in praise of Shri Krishna in Brij Bhasha. Surdas ne Krishna ji ki प्रेस करते हुए पोएम लिखी थी ब्रिज भाषा में, ए पॉपुलर हिंदी डायलेक्ट. द डेवलपमेंट ऑफ हिंदी लिटरेचर रिसीव्ड सेटबैक ड्यूरिंग औरंगजेब रीजन. तो जो डेवलपमेंट हिंदी लिटरेचर को मिला था वो स्टेबल हो गया, मतलब स्टॉप हो गया औरंगजेब के पीरियड में. उर्दू ड्यूरिंग दिस पीरियड ए न्यू लैंग्वेज नोन एज उर्दू एमर्ज्ड. ड्यूरिंग औरंगजेब a new language called Urdu emerged, means Urdu start hui thi. Emerged means start. It was a mixture of Persian and Hindi. Urdu was also known as the Lashkari Bhasha because the soldiers of the Mughal Emperor who belonged to different parts of Asia spoke different languages. Means Urdu is a language mixture of Persian and Hindi. पर्शियन और हिंदी मिला के न्यू लैंग्वेज स्टार्ट हुई थी उर्दू. दिस लैंग्वेज गॉट मिक्स्ड विथ हिंदी एंड गेव बर्थ टू उर्दू. द वर्ड उर्दू मीन्स मिलिट्री कैंप इन पर्शियन. द वर्ड उर्दू मीन्स मिलिट्री कैंप इन पर्शिया. पर्शियन में मिलिट्री कैंप को उर्दू बोला जाता है. ग्रेजुअली उर्दू बिकेम वन ऑफ द मोस्ट कॉमन एंड सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज ऑफ इंडिया. अब धीरे से उर्दू सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज हो चुकी थी इंडिया की. मिर्जा गालिब हु वॉज अ पोएट ड्यूरिंग द रीजन ऑफ द लास्ट मुगल एम्परर बहादुर शाह बिकेम ए रेनाउंड उर्दू पोएट. इवन बहादुर शाह हिमसेल्फ अंडर द पेन नेम जफर हु रोट उर्दू वर्सेस. मीन्स अब नाउ वी अंडरस्टूड हाउ, मतलब वो उर्दू लैंग्वेज कैसे इमर्ज हुई. वॉट आर द टू लैंग्वेजेस जिससे इमर्ज होकर उर्दू स्टार्ट हुई. पर्शियन और हिंदी, ये दो लैंग्वेजेस मिलाकर एक नई लैंग्वेज स्टार्ट हुई थी, दैट इज उर्दू. और ये उर्दू अब थोड़े दिन में दिस वॉज अ सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज यूज बाई एवरीबडी एंड पीपल स्टार्टेड राइटिंग पोएम्स एंड ऑल इन उर्दू. पेंटिंग, सो स्टूडेंट्स नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द पेंटिंग. बिफोर दिस वी स्टडीड अबाउट डिफरेंट languages. First it was started from Sanskrit. Sanskrit mein after means in Sanskrit also they wrote poems, and then later on from Sanskrit many other languages were given importance. Marathi and